हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं विशु और आज मैं आपको दिखाने वाला हूं नेचर कैंप बोरपड़ाव खोंद्रा जंगल। तो गाइस, यहां पहुंचने के लिए आपको बिलासपुर से 50 किलोमीटर और बेलतरा से 10 किलोमीटर की दूरी तय करना पड़ेगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत सुंदर जगह है, तो एक बार अपने फैमिली फ्रेंड के साथ यहाँ घूमने ज़रूर आइए। तो कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट्स करके बताइए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए।